बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब किसी को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह। तर्जुमा, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं और उसका जो भाई या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसका जो साथी उसके पास हो वो कहे यरहमुकल्लाह। तर्जुमा, तुम पर अल्लाह की रहमत हो। और जब ये भाई यरहमुकल्लाह का कलमा कहे तो छींकने वाला उसके जवाब में कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। तर्जुमा, अल्लाह ताला तुम्हें हिदायत से नवाजे और तुम्हारे हालात दुरुस्त फरमा दे।